शांति। हे गाइस, वेलकम टू योगिज्म। आई एम रोहित, ही इज़ माय फादर। आज मेरे फादर एक ऐसा घरेलू उपचार बताएंगे जो हमारी इम्यूनिटी बूस्ट करने में हेल्प करेगा। मेरा नाम परवीन मदान है। आज मैं आपको ऐसा घरेलू उपचार बताऊंगा जिससे आप अपनी रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ा सकते हैं। मेरा खुद का पुराना अनुभव है। आज तक ना तो मुझे खांसी हुई है, ना बुखार हुआ है, ना जुकाम हुआ है। अगर हुआ भी है तो आज तक मैंने कोई भी दवाई नहीं ली है, क्योंकि मैं इसी घरेलू उपचार का सेवन करता आया हूँ। चलिए मैं आपको घरेलू उपचार के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले लेंगे हम सौंठ 25 ग्राम, काली मिर्च 25 ग्राम और पीपली 25 ग्राम, जिसको हम त्रिकूट बोलते हैं। और उसके साथ दालचीनी 25 ग्राम और तुलसी के पत्ते सूखे हुए 25 ग्राम। इनको हम चूर्ण बनाएंगे। इसका चूर्ण बनाकर पहले हमने ये चूर्ण तैयार करके रखा हुआ है। इसको हम चूर्ण में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इतना चूर्ण लेकर, और गर्म पानी से भी ले सकते हैं, और काढ़े के रूप में भी हम बना सकते हैं। एक गिलास पानी लेकर उसमें आधा इतना चूर्ण डालकर उसको आग पर उबालें। जब आधा गिलास पानी रह जाए उसको पिएं, उस काढ़े को पिएं। चीनी का इस्तेमाल ना करें, उसमें अगर मिलाना है तो गुड़ का इस्तेमाल करें। इस चूर्ण को लेने से ना तो खांसी होगी, ना जुकाम होगा और ना बुखार होगा। इसका सेवन रेगुलर करते रहने चाहिए और ये एक रामबाण उपचार है। अगर आपके गले में खराश होती है तो आप इस मुलट्ठी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मुलट्ठी मुंह में चूसें और इसका रस लेते रहें, जिससे आपकी गले की खराश बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। चलिए, यह था हमारा त्रिकूट से बना काढ़ा। और इसके साथ साथ आप रात को सोने से पहले कच्ची हल्दी का दूध का भी सेवन कर सकते हैं और आंवले का मुरब्बे का भी सेवन कर सकते हैं, जिससे आप अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हैं और स्वस्थ रहें, खुश रहें। धन्यवाद। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।